हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम चरक कोफोल च्यूएबल टैबलेट के बारे में बात करेंगे। अगर इसके यूजेस की बात करें तो यह ड्राई और वेट कफ दोनों को ठीक करने में हेल्प करता है। यह हमारे इम्यून सिस्टम को भी सपोर्ट करता है। यह गले की जलन और इरिटेशन को भी ठीक करता है। यह थ्रोट इन्फेक्शन को ठीक करने में भी हेल्प करता है। इसका सबसे बड़ा एडवांटेज तो यह है कि इसे कोई भी ले सकता है, फिर चाहे वो बच्चा हो या फिर बड़ा हो। यह रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से जुड़ी प्रॉब्लम्स को भी ठीक करता है क्योंकि यह नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनी हुई होती है, जैसे तुलसी, मुलेठी, ब्लैक पेपर, इसलिए इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी कम होते हैं। अगर इसके जनरल डोज की बात करें तो आप इसे एक एक टैबलेट सुबह शाम अपने डॉक्टर की एडवाइस के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और साथ ही ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें।